नमस्ते फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी जानते हैं इंडिया यानी भारत में विंटर सीज़न स्टार्ट होने वाला है। ऐसे में हमें एक ही बात का ख्याल आता है, नहाने का ठंडा पानी। और हम तरह तरह के वाटर गीज़र की खोज में लग जाते हैं जो कि हमें मार्केट से चीप प्राइस और बढ़िया क्वालिटी का मिल जाए। मैंने अपने लिए ऊषा का 15 लीटर वाला गीज़र परचेज़ किया है। चलिए मैं इस प्रोडक्ट का एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर करता हूँ ताकि आपको वाटर गीज़र चूज़ करने में कुछ हेल्प मिल सके। कंपनी का प्रोडक्ट आपको 2 कलर्स ट्विंकल ग्रे और आइवरी गोल्ड में मिल जाएगा। इस प्रोडक्ट की वाटर कैपेसिटी 15 लीटर है जो कि 2000 वॉट के साथ आता है। साथ में आपको 220 से 240 वोल्टेज और 50 हर्ट्ज़ की फ्रीक्वेंसी भी मिल जाएगी। चलिए अब मैं इस प्रोडक्ट की बाकी स्पेसिफिकेशन भी आपको बता देता हूँ। ऊषा मिस्टी वाटर गीज़र टैंक पर ग्लास लाइन कोटिंग की गई है ताकि पानी टैंक से नीचे ना गिर जाए। साथ में यह साइलेंट होकर हीटिंग करता है। इसका रोड रस्ट प्रूफ है और प्रोडक्ट आता है एंटी कोरेशन ABS बॉडी के साथ। प्रोडक्ट वारंटी 2 साल, रॉड वारंटी 3 साल और टैंक वारंटी 7 साल की है। ये कंपनी इस प्रोडक्ट को 5 स्टार का रेटिंग देती है और ये सब कुछ कार्टन पे मेंशन करती है। फ्रेंड्स, अब आप ये सोच रहे होंगे कि मैंने 15 लीटर का ही गीज़र क्यों चूज़ किया, 10 या 25 लीटर का क्यों नहीं। वो इसलिए क्योंकि मेरे फैमिली में केवल 4 ही मेंबर्स हैं और हम लोग नहाने के लिए गुनगुना पानी यूज़ करते हैं, ज़्यादा गर्म पानी हम यूज़ नहीं करते। और साथ में जब मैंने ये परचेज़ किया था तो मुझे ये सस्ते में मिल गया था ऑफ़र प्राइस के साथ। फ़िलहाल यह प्रोडक्ट मार्केट में 5800 से लेकर 6000 के बीच में है और अगर कोई ऑफ़र हुआ तो इसमें आपको छूट भी मिल सकती है जैसा कि मुझे मिली। तो चलिए अब मैं आपको अपने बाथरूम में ले चलता हूँ जहाँ पे हमने इस प्रोडक्ट को इंस्टॉल करवाया है। फ़िलहाल मैं अपने बाथरूम में हूँ। आप देख सकते हैं यहाँ पे कंपनी का नाम दिया गया है, उसके नीचे ये थर्मोमीटर है और ये प्रोडक्ट का नंबर मिस्टी। उसके नीचे अगर आप देखेंगे तो ये जो स्विच है ये मिनिमम टू मैक्सिमम करने के लिए है, मतलब गर्म पानी करने के लिए मिनिमम टू मैक्सिमम। उसके बाद ये इलेक्ट्रिक वायर और ये जो रेड कलर का स्विच देख रहे हैं या स्पॉट देख रहे हैं ये गर्म पानी रिलीज़ करने के लिए है और ये ब्लू वाला प्रेशर रिलीज़ करने के लिए। इसके नीचे अगर आप देखेंगे तो प्रोडक्ट का नाम है, साथ में बारकोड और उसकी स्पेसिफिकेशन भी दे रखी है। थोड़ा क्लियर नहीं आ रहा है लेकिन फिलहाल वही चीज़ें जो मैं आपको बता चुका हूँ। अगर आप देखेंगे तो ये सीधा सीधा स्विच से कनेक्ट है। इसे ऑन करने पर हमें 2 लाइटें यहाँ पे दिखती हैं, एक ग्रीन और एक ये रेड। ये दोनों इसलिए होती हैं क्योंकि ये शो करता है कि पानी गर्म हो रहा है और अगर ये ग्रीन वाला लाइट बंद हो जाता है, ऑफ हो जाता है, इसका मतलब है कि पानी गर्म हो चुका है और आपको स्विच बंद करने की ज़रूरत है, जैसे कि मैंने बंद कर दिया। इस प्रोडक्ट को यूज़ करते हुए मुझे 15 दिन हो गए हैं और फ़िलहाल अभी तक मुझे इसमें कोई कंप्लेंट नज़र नहीं आती। अगर आप चाहें तो इस प्रोडक्ट को परचेज़ कर सकते हैं, लेकिन अपने फैमिली मेम्बर के हिसाब से आप 10 लीटर, 15 लीटर या 25 लीटर का मॉडल चूज़ कर सकते हैं, लेकिन सबका प्राइस डिफरेंट होने वाला है। अगर आप किसी दूसरी कंपनी का मॉडल परचेज़ करने की सोच रहे हैं तो यह आपका अधिकार है, लेकिन मेरा सजेशन है कि आप एक बार इस प्रोडक्ट का अपने चूज़ किए हुए प्रोडक्ट से कंपेयर ज़रूर करें ताकि आपको डिफरेंस पता चल सके। आई होप कि आपको मेरी इस वीडियो से कुछ जानकारी मिली होगी और आप इस वीडियो को लाइक करने वाले हैं। साथ में आपसे रिक्वेस्ट है कि आप सब्सक्राइब कर लें इस चैनल को और शेयर भी करें अपने फ्रेंड्स के साथ।